नमस्कार दोस्तों, आज हमारे पास एक कस्टमर की कॉल आई कि फ्रीज बिल्कुल कूलिंग नहीं कर रहा है। तो हम लोग चले गए चेक करने कस्टमर के घर बाहर। फ्रीज चेक किया तो बिल्कुल ही कूलिंग नहीं कर रहा था। सबसे पहले हमने फ्रिज को अच्छे से चेक किया। चेक करने के बाद पता चला कि फ्रिज का कंप्रेसर खराब हो चुका है और कूलिंग बिल्कुल नहीं हो रही थी। इसके बाद हमने फ्रिज को पूरी तरह से खोलकर पुराने कंप्रेसर को निकाला। उसके बाद नया कंप्रेसर लगाया गया और सभी पाइप वो वेल्डिंग का काम सावधानी से किया गया ताकि कहीं से भी गैस लीक ना हो। कंप्रेसर बदलने के बाद हमने गैस चार्ज की और पूरे सिस्टम को चेक किया। अब फ्रिज की कूलिंग फिर से शुरू हो चुकी है और फ्रिज पूरी तरह से सही काम कर रहा है। अगर आपके फ्रिज, एसी या वॉशिंग मशीन में कोई भी दिक्कत हो तो आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं।